Project fell on my lap. I did it remembering what Papa always told us, that there's no such difficulty that you cannot overcome, or any such height that you cannot reach. You must try. I tried. I got an idea, and I used that idea only because I didn't have enough courage to go on with the project. And that idea was to make Raj Kapoor write his own book. And to do that, basically, I researched. And out of these fragments of Papa's life, which I picked up from different areas, many, many of them are sitting in front of me. It came from you. It came from publications, media, interviews, audios, videos, mummy, family. You are part of what has been put as an effort to make an archive for Raj Kapoor. This morning, the Prime Minister of India formally launched the book to the nation and to the world. It was a great honor. It was a great honor not only to Raj Kapoor, but it was a great honor to a man whose life was dedicated to cinema. It is a great honor to art and cinema. But this bhavna was an idea that this book reaches out to people in our country, to our libraries, archives, to people all over. I requested Mr. Vinod Khanna to come and launch this book to me because I think he was the best mnemonic to represent the entire fraternity who's before us today. Fraternity, not only of film industry, of all those who meant something to Papa, people who love. We are always celebrating his birthday. We will always keep celebrating his birthday. You have done a great tribute by coming here today to launch some memories of Papa. I would request Mr. Sukumar from Pink come to the Thank you.
Can you look here? यहाँ पे थोड़ा देखिए क्या सर चाहिए. Papa used to work with his team. I also had a team who helped do the CD ROM. I'd like to thank them. Without them, we would not be able to make the CD ROM, which is bringing the children of Mr. Raj Kapoor have put with this edition a gift of two interactive CD ROMs with all the books to all the people. Mr. Raj Kapoor loved. That is Mr. Raj Kapoor's family. They are the people who made Raj Kapoor. It's my present duty to thank each and every one of you who are here this evening to celebrate this occasion. My particular thanks to the Raj Kapoor family for being here, and particularly the honor of publishing Raj Kapoor's book. I would also like to thank Grand Maratha for joining hands with us. See, I can tell you one. It is much where is the totally upset. जीवन से बहुत प्यार था उन्हें और वो जीवन को हमेशा बड़े उत्साह के साथ देखते थे. इसीलिए उनकी फिल्मों में आप देखेंगे कि एक अजीब कसम का एक उत्साह रहता था हमेशा, एक जेस्ट फॉर लाइफ थी उनके अंदर, उनके निजी जीवन में भी था और वही एक छवि बनकर उनके फिल्मों में आता था. यही खासियत थी. राजी एक थे और बहुत से भी थे, लेकिन उनका काम, उनका स्वभाव एक कलाकार की हैसियत से, एक इंसान की हैसियत से, उनका और हमारे परिवार का बहुत पुराना संबंध रहा है पृथ्वीराज जी के ज़माने से और बाबूजी पिताजी के ज़माने से. पृथ्वीराज जी हमारे घर इलाहाबाद आया करते थे अपने पृथ्वी थिएटर्स को लेकर, तब से हमारा संबंध है. सारी फिल्में उनके देखिए, हमेशा उनके अंदर एक सोशल मैसेज जाता था और साथ में एक एंटरटेनमेंट भी होती थी. ऐसा अद्भुत कॉम्बिनेशन बहुत कम लोग कर पाते हैं. धन्यवाद. किताब लिखी गई है ताकि सारी जो मेमोरीज हैं वो ताज़ा हों. आप किस तरह की हैं ये आप खुद पढ़ के बताइए. नेक्स्ट. हाँ जी आई थिंक जिस तरह से वो एक्सप्रेस करते थे अपने आप को, यू नो, जो भाव लाते थे अपने चेहरे पर, चाहे वो यू नो सुख का भाव हो, आनंद का भाव हो, या दुख का भाव हो, यू नो एक पीड़ा का हो, जिस तरह से वो लेके आए हैं अपने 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 परफॉर्मेंसेज में और अपने जो फिल्में उन्होंने डायरेक्ट की हैं, जो काम उन्होंने दूसरों आर्टिस्टों से लिया, जिन लोगों ने उनके साथ काम किया, फिर उनके गाने, उनके लिरिक्स, उनका एक विजन जो होता था, वो सारी कंट्री की नब्ज़ जानते थे. यू नो क्या क्या नब्ज़ है, जैसे आज इसने दिखाया कि वो पोस्ट इंडिपेंडेंस की जो गरीबी थी उसके ऊपर जो उन्होंने फिल्म बनाई और उसको जो एक्सपोज किया, तो हर चीज़. आई थिंक ही वॉज अ मैन ऑफ मैनी एक्सपीरियंसेस. यू नो इतने एक्सपीरियंस उन्होंने किए थे जो बहुत कम लोग के इतने एक्सपीरियंसेस होते हैं. तो वो जो सारे एक्सपीरियंसेस उन्होंने बांटे सारी दुनिया के साथ, और मैं तो यहाँ तक कहता हूँ कि यू नो ही इज़ द ओनली पर्सन इन दिस कंट्री जो कंट्री के बाहर नाम पता है लोगों को. आप कहीं भी जाइए, रशिया में जाइए, इधर जाइए, बहुत सारे मुल्कों में गया हूँ. दी थिंग दैट दे आइडेंटिफाई इंडिया के साथ, अगर उनके साथ कोई नाम जोड़ता है तो राज कपूर. फिल्म इंडस्ट्री में सभी ने उनसे बहुत इंस्पिरेशन ली थी, उनसे बहुत लर्न किया था. आप उनके साथ क्या नहीं, मैं तो यही कहता हूँ कि मेरा एक दुर्भाग्य ये था कि मैंने उनके साथ कभी काम नहीं किया. यू नो आई विश आई हैड वर्क विद देम.
under his direction, but we never got to work. बस ये फिल्में थी जिसमें और सीखा है उन्होंने हम कि उनकी फिल्में देखकर उनके उनके विचारों के साथ जब बैठते थे उनके साथ उनके विचार सुनते थे कई विषयों पर चर्चा होती थी तो बहुत कुछ जानने को मिला उनको काम करते देखते थे हम आरके स्टूडियो में उनके प्रति जो एक रिस्पेक्ट था भाव था उनके जो वर्कर्स थे आरके स्टूडियो के उनके जो साथ में एसोसिएट्स थे आरके स्टूडियो का संभालते थे आई मीन उनको बस एक अजीब उनकी एक भाव था उनको उनके प्रति जैसे ऋषि जी ने आज कहा था कि किताब में आप उनकी बहुत मदद की मदद मैंने यही की कि ऋतु चाहती थी कि मैं बुक रिलीज़ करूं मैंने कहा मैं मेरे से बेटर होगा कि अगर आपको इतनी मेहनत से आपने ये कंपाइल किया इसको क्रिएट किया इस बुक को तो अच्छा होगा कि प्रधानमंत्री जी से हम रिक्वेस्ट करें कि वो रिलीज़ करें किताब को तो मैंने जब रिक्वेस्ट किया तो ही अग्रीड एंड ही हैज़ ऑल्सो बीन अ बिग एडमायरर ऑफ श्री राज कपूर So it, I think it, he's done the industry proud, he's done the family proud, Raj Kapoor. Thank you so much. Raj Kapoor ji ne kya bhumi kya kya ek cheez hoti to main batata aapko unme aisi kai cheeze thi kai baatein thi jo unique थे यूनिक आज तक हैं और उनके मुकाबले का कोई नज़दीक का कोई नहीं आया अब तक यही नहीं बल्कि मैं समझता हूं उन्होंने अपने लाइफ पे तो कई फिल्मों के स्क्रीन पे करेक्ट किए थे लिखे थे उन्होंने अपने जाने के बाद के भी वाक्य जैसे कि आज का मोमेंट है उसका भी स्क्रीन पे लिख के गए और ऐसे मैं समझता हूँ दुनिया में बहुत कम लोग होते हैं जो जाने के बाद का भी सोच के जाते हैं तो इससे बड़ा स्क्रीन प्ले राइटर या इससे बड़ा थिंकर मुझे नहीं लगता कोई होगा और कोई हो पाएगा बहुत कुछ आज मैं जो कुछ भी हूँ मैं समझता हूँ उन्हीं की बदौलत हूँ उन्हीं की वजह से हूँ आई हैव हैड द प्रिविलेज ऑफ बीइंग वेरी वेरी क्लोज टू हिम स्पेंड सम वंडरफुल मोमेंट्स सो मेनी इवनिंग वी यूज्ड टू स्पेंड टुगेदर इन फैक्ट द इवनिंग यूज्ड टू गो अंटिल द मॉर्निंग अर्ली मॉर्निंग And there's a lot. I mean, if I start talking of all what we spoke and discussed and, you know, discussed, it would make another volume, another book on him. And I really feel honored and privileged that I could get that opportunity to spend that kind of precious time with him. It's a very emotional search, and she's reached somewhere, I think. And the whole interpretation to the book is completely different than you. You're hearing him, you're seeing him, talking to you. You're living through days and moments of his life, which are very precious and which very few people are aware about. God bless. Thank you. याद तो हर चीज़ हमेशा रहती है साथ में लेकिन उन्हें इस तरह से डिस्प्ले करते हुए देखकर यादें ताज़ा हो जाती हैं और मैं समझता हूँ ये बहुत ही खूबसूरत जेस्चर है एक बेटी का जो तलाश में है वो असलियत की तलाश में है जानना चाहती है कि भाई मेरा बाप कौन और क्या और किस तरह से उसने अपनी ज़िंदगी गुजारी और लीजेंड के साए में रही सारी ज़िंदगी वो कौन है वो और उसकी तलाश मैं समझता हूँ काफ़ी सफल रही है शी हैज़ गिवन यू ग्रेट मोमेंट्स फ्रॉम हिज पर्सनल लाइफ इन दिस बुक
It's a very novel way of presenting a book. Jahan pe you hear him speaking, you go behind the scenes of what happened in those moments of greatness. And that is what the daughter was trying to find out. Thank you. मैं उन्हें हर रोज़ याद करती हूँ और डेफिनेटली मैं आई एम ट्रूली वन ऑफ द फॉर्चुनेट वंस हू हैड द अपॉर्चुनिटी टू वर्क विद हिम. आई हैव लर्नड अ हेल ऑफ अ लॉट फ्रॉम हिम. आई डोंट थिंक देयर विल एवर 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 बी अनदर राज कपूर. Everything. I mean, I can't even explain. I mean, no matter how much I try, you know, you have to actually be with him and, you know, everything. I've learned everything from him. Today, I owe my career, everything to him. वैसे कोई ताजुब वाली बात नहीं थी क्योंकि जो जज्बात रितु दीदी के अंदर है पापा के लिए वो सारी बात अंदर ही अपने खुद के अंतर से बाहर निकली है जो वो खुद शायद ना ही कह पाए. तो उन्होंने इस किताब को बनवाया और बनाया और अपनी सारी बातें जो उन्हें लगता है कि जो लोगों को और राज साहब को लोगों के बारे में अपने काम के बारे में ज़िंदगी के बारे में जो लगता वो सब कुछ उन्होंने इस किताब में छापा है उस सीडी रोम में डाला है. और मैं उम्मीद करता हूँ कि बहुत लोगों को ये पसंद आएगा और राज कपूर का काम उनकी ज़िंदगी पर्सनल लाइफ ज़िंदा रहेगी लोग और जानेंगे और साथ रहेंगे. आपके करियर में राज जी आज मैं अगर यहाँ खड़ा हूँ और आप मुझसे ये प्रश्न कर रहे हैं तो उसका उत्तर सिर्फ ये है कि आज मैं जो कुछ हूँ और जो भी हूँ उनके बदौलत हूँ और उनकी वजह से हूँ. पहली बात कि मैं उनका बेटा हूँ तो इस धरती पर इस दुनिया में उनकी वजह से आया हूँ और दूसरा जो कुछ मैं इस तरीके से आपके साथ बात कर सकता हूँ उनकी वजह से वरना मैं कुछ नहीं वरना मैं क्या हूँ. थैंक यू सर. फाइनली रिलीज कैसा रिएक्शन था आपके अपनों का और वो आप मुझे बताएंगे. आपके दिल में काफी डर था कि कैसे रिएक्ट. मुझे तो बहुत घबराहट हो रही है. आई कैन ओनली से दैट आई होप इट डज जस्टिस to a man, to an artist whose life was dedicated to cinema. Raj Kapoor's work will always be remembered, but it will be remembered if somebody wants to remember it or if somebody has a way to remember it. We children of Mr. Raj Kapoor have created this book with the two CD ROMs which go as a gift with the book. जब उसे देखेंगे उसे सुनेंगे उसे पढ़ेंगे तो महसूस करेंगे कि राज कपूर अब भी वहीं है. कहते थे ना हम हैं वहीं हम थे. किताब में क्या है? Is this how you perceive your dad or is this
It is Raj Kapoor's own words. It is not my perception of my father, no. I have researched on Raj Kapoor. And like Papa says, life of any creative person is autobiographical. Something or the other always stays back. One finds that and brings it out. And that's what I have done. Unpe research karke ye kitab banayi gayi hai, jo, which has been made like an objective, to like an archives on Raj Kapoor, which covers all aspects of Raj Kapoor ji. Ke unke, jab koi bhi janna chahega ke Raj Kapoor ji ke kya vichar the, filmon ke baare, heroine ke baare, kaam ke baare, family ke baare, apne bachpan ke baare, to bachpan se leke aakhri din tak ye puri kitab unke hi lafz mein bani gayi hai. और जो राज कपूर जी के बच्चों ने दो इंटरैक्टिव सीडी रोम इसके साथ भेंट जो दे रहे हैं उसमें ऑडियो है वीडियो है जो आप सो एवरीबॉडी विल हैव अ पीस ऑफ राज कपूर विद हिम सो दे कैन सी हिम रीड हिम हियर हिम एज दे वांट वेयर दे वांट व्हेन दे वांट हिम्मत चाहिए जी अब देखिए ना his contribution to cinema will always be remembered it is a major responsibility for anybody to make a record on Raj Kapoor that's why I got an idea that make Raj Kapoor write his own book and that's why this book is written like an autobiography कि वो अपने आप अपनी कहानी बता रहे हैं देर तो नहीं हुई 12 साल पहले भी किताब बनाई गई थी सोवियत यूनियन टू सेलिब्रेट 100 इयर्स ऑफ वर्ल्ड सिनेमा वाज ऑनरिंग फिल्म पर्सनालिटीज ऑफ द वर्ल्ड इंग्रिड बर्गमैन जॉन गबिन चार्ली चैपलिन मार्लन मनरो वॉल्ट डिज्नी और श्री राज कपूर जी हिंदुस्तान से पापा हैड जस्ट डाइड एट दैट टाइम ओनली एंड देयर वाज अ रिक्वायरमेंट ऑफ 100,000 कॉपीज इन रशियन लैंग्वेज जिसे बनाना चाहिए था उन्होंने नहीं बनाया जो राज कपूर जी को जानते थे बना नहीं पाए और द प्रोजेक्ट फेल ऑन माई लैप एंड जस्ट एज अ डॉटर माई हेड ऑफ द वॉल आई मेड द बुक बट व्हेन द बुक वॉज मेड सोवियत यूनियन डिसइंटीग्रेटेड एट दैट टाइम इसलिए ये किताबें हिंदुस्तान में आ पाई आई भी तो फैमिली के पास ही रही अपने उनके फैंस के पास उनके जो उन्हें चाहते हैं याद करते हैं करना चाहते हैं उनके पास पहुंच नहीं पाई आई होप अब पहुंच पाई